वेलकम टू स्टडी विद श्री। हम लोग टेस्ट सीरीज चला रहे हैं। यह टेस्ट नंबर 28 है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं एक्सप्लेनेशन के साथ, जो सारे एग्जामों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, साइमन आयोग की प्रमुख सिफारिशें निम्न में से कौन है? फर्स्ट ऑप्शन है राज्यों में सरकार का विस्तार किया जाना। सेकेंड ऑप्शन है ब्रिटिश भारत के संघ की स्थापना करना। थर्ड ऑप्शन है सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था को जारी रखना। फोर्थ ऑप्शन है उपयुक्त में सभी। तो साइमन कमीशन जो था, इनकी प्रमुख सिफारिशें ये सभी थी। फोर्थ ऑप्शन सही है, उपयुक्त में सभी। देखिए, साइमन कमीशन की नियुक्ति जो है कि 1927 में किया गया था और साइमन कमीशन भारत में 1928 को मुंबई में पहुंचा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान को 26 नवंबर 1949 को अधिनियमित किया गया। फर्स्ट ऑप्शन है भारतीय संसद द्वारा। सेकेंड ऑप्शन है संविधान सभा द्वारा। थर्ड ऑप्शन है ब्रिटिश संसद द्वारा। फोर्थ ऑप्शन है भारतीय गवर्नर जनरल द्वारा। तो 26 नवंबर 1949 को अधिनियमित किया गया, ये भारतीय संविधान सभा द्वारा। ये सेकेंड ऑप्शन सही है। देखिए, इसमें जो है ना कि 26 नवंबर 1949 को हमारा संविधान जो है कि अधिनियमित किया गया, अंगीकृत किया गया, अंगीकार किया गया, ये सब कुछ मतलब ये कह सकते हैं, या फिर बनकर तैयार हुआ। ठीक है, जब भी ये क्वेश्चन आए तो ये 26 नवंबर 1949 होगा उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसके द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया? फर्स्ट ऑप्शन है चार्टर अधिनियम 1813 को। सेकेंड ऑप्शन है चार्टर अधिनियम 1833 को। थर्ड ऑप्शन है पिट्स इंडिया एक्ट 1784 को। फोर्थ ऑप्शन है रेगुलेटिंग एक्ट 1773 को। तो बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया, ये जो है कि चार्टर अधिनियम 1833 के अधिनियम से। ये सेकेंड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार भारतीय संघ में नागरिकों को नहीं प्रदान किया गया है? फर्स्ट ऑप्शन है लिंग समानता का अधिकार। सेकेंड ऑप्शन है देश के किसी भाग में बसने का अधिकार। थर्ड ऑप्शन है शोषण के विरुद्ध अधिकार। फोर्थ ऑप्शन है सूचना का अधिकार। तो हमें जो है कि मूल अधिकार भारतीय संघ में नागरिकों को नहीं प्रदान किया गया है। देखिए, ये सारे तो मूल अधिकार हैं, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, और ये फोर्थ ऑप्शन जो है कि ये मूल अधिकार नहीं है, ये कानूनी अधिकार है, सूचना का अधिकार। देखिए, सूचना का अधिकार जो है कि ये आरटीआई एक्ट 2005 में लाया गया था और ये विधिक अधिकार है, और ये जो है कि नागरिकों को ये विधिक अधिकार प्राप्त है, न कि ये मौलिक अधिकार प्राप्त है। देखिए, मौलिक अधिकार कितने हैं? 6 हैं। कौन कौन है? समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, और शोषण के विरुद्ध अधिकार, और धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, और संवैधानिक उपचारों का अधिकार। एक और हमारा मूल अधिकार था संपत्ति का अधिकार, जो कि अब कानूनी अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान में हिंदी भाषा को मान्यता कब प्रदान की गई? फर्स्ट ऑप्शन है 14 सितंबर 1949 को। सेकेंड ऑप्शन है 15 मार्च 1950 को। थर्ड ऑप्शन है 26 जनवरी 1950 को। फोर्थ ऑप्शन है 22 जुलाई 1947 को। तो भारतीय संविधान में हिंदी भाषा को मान्यता कब प्राप्त किया गया? ये प्राप्त किया 14 सितंबर 1949 को। ये फर्स्ट ऑप्शन सही है। देखिए, 14 सितंबर 1949 को हिंदी दिवस भी मनाते हैं ना हम लोग, तो ये फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न राष्ट्रपतियों में से किसे भारत रत्न प्रदान नहीं किया गया? फर्स्ट ऑप्शन है जाकिर हुसैन। सेकेंड ऑप्शन है एस राधाकृष्णन। थर्ड ऑप्शन है एपीजे अब्दुल कलाम। फोर्थ ऑप्शन है नीलम संजीव रेड्डी। तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि इन सारे राष्ट्रपतियों में भारत रत्न प्रदान नहीं किया गया है किसको? तो वो जो है कि हमारे नीलम संजीव रेड्डी जी थे। इनको जो है कि भारत रत्न नहीं दिया गया, ये फोर्थ ऑप्शन सही है। देखिए, नीलम संजीव रेड्डी जी है, ये एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति थे जो लोकसभा अध्यक्ष के रूप में भी कार्य किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला निम्नलिखित में से कौन सा है? फर्स्ट ऑप्शन है सोनभद्र। सेकेंड ऑप्शन है सहारनपुर। थर्ड ऑप्शन है बागपत। फोर्थ ऑप्शन है शामली। तो ये उत्तरी जिला पूछ रहा है। उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला आपका है सहारनपुर। ये सेकेंड ऑप्शन सही है। तो आइए देख लेते हैं कि पूर्वी जिला कौन सा है। पूर्वी जिला बलिया है, पश्चिमी जिला शामली है, और दक्षिणी जिला सोनभद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गलत युग्म बताइए। फर्स्ट ऑप्शन है टोंस नदी का उद्गम स्थल मैहर के निकट तमसा कुंड से।
सेकेंड ऑप्शन है केन नदी का उद्गम स्थल भोपाल के दक्षिणी पश्चिमी से। थर्ड ऑप्शन है बेतवा नदी का उद्गम स्थल भोपाल के दक्षिणी पश्चिमी से। फोर्थ ऑप्शन है राप्ती नदी का उद्गम स्थल नेपाल के रुकमकोट स्थान से। तो इसमें से गलत चीज़ बताना है, गलत युग्म बताना है। तो केन नदी का उद्गम जो है कि भोपाल के दक्षिणी पश्चिमी से नहीं है, ये कैमूर पहाड़ी के उत्तरी ढाल से है। तो ये सेकेंड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश के सबसे कम क्षेत्रफल वाले 4 जिलों का सही क्रम बताइए। फर्स्ट ऑप्शन है गाजियाबाद, भदोही, शामली, हापुड़। सेकेंड ऑप्शन है भदोही, हापुड़, गाजियाबाद, शामली। थर्ड ऑप्शन है गाजियाबाद, हापुड़, भदोही, शामली। फोर्थ ऑप्शन है हापुड़, गाजियाबाद, भदोही, शामली। तो उत्तर प्रदेश के सबसे कम क्षेत्रफल वाले 4 जिलों का सही क्रम पूछ रहा है। तो ये है आपका फोर्थ ऑप्शन सही है, हापुड़, गाजियाबाद, भदोही और शामली। ये फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पर्यावरण निदेशालय का गठन कब किया गया। फर्स्ट ऑप्शन है 1976 में। सेकेंड ऑप्शन है 1985 में। थर्ड ऑप्शन है 1996 में। फोर्थ ऑप्शन है 1980 में। तो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पर्यावरण निदेशालय का गठन जो है कि किया गया आपका 1976 में। ये फर्स्ट ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही सुमेलित नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन है पान अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र महोबा। सेकेंड ऑप्शन है आम अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र लखनऊ। थर्ड ऑप्शन है अमरूद अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र मिर्ज़ापुर। फोर्थ ऑप्शन है आलू अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र बाबूगढ़। तो देखिए इसमें जो है कि ये गलत सुमेलित, ये सही सुमेलित नहीं है, इट मीन्स कि गलत है। तो ये आपका जो है कि अमरूद अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र मिर्ज़ापुर नहीं है, ये है इलाहाबाद में। देखिए आप लोगों ने इलाहाबादी अमरूद का नाम सुना होगा ना, तो इसकी वजह से आप लोग ऐसे याद रख सकते हैं कि अमरूद अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र जो है कि इलाहाबाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र कहाँ पर है। फर्स्ट ऑप्शन है मेरठ। सेकेंड ऑप्शन है कानपुर। थर्ड ऑप्शन है गाजियाबाद। फोर्थ ऑप्शन है लखनऊ। तो राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र जो है कि आपका ये गाजियाबाद में स्थित है। थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ललित, सुरखा, धौलका, लखनऊ किसकी प्रमुख किस्में हैं। फर्स्ट ऑप्शन है केला। सेकेंड ऑप्शन है आम। थर्ड ऑप्शन है आलू। फोर्थ ऑप्शन है अमरूद। तो ये सब सारी जो है कि ललित, सुरखा, धौलका और लखनऊ, ये सब सारी जो है कि आपका अमरूद की किस्में हैं। ये फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सही सुमेलित नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन है माता टीला बांध ललितपुर। सेकेंड ऑप्शन है अर्जुन बांध मोहबा। थर्ड ऑप्शन है परीक्षा बांध झांसी। फोर्थ ऑप्शन है राजघाट बांध सोनभद्र। तो आपका जो है कि ये राजघाट बांध सोनभद्र में नहीं है, ये ललितपुर में है। तो फोर्थ ऑप्शन ये सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सा सही सुमेलित नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन है कठीम झील लखनऊ। सेकेंड ऑप्शन है दरवन झील अम्बेडकर नगर। थर्ड ऑप्शन है फुलहर झील मथुरा। फोर्थ ऑप्शन है इतौजा झील बरेली। तो इसमें से ये पूछ रहे कौन सा सही सुमेलित है। तो इसमें से आपका सुमेलित है दरवन झील अम्बेडकर नगर, ये जो है कि दूसरा सुमेलित है। देखिए कठीम झील कहाँ पे है, ये आगरा में है। फुलहर झील ये पीलीभीत में है। लेकिन आप लोग ये क्वेश्चन का कमेंट बॉक्स में बताइए कि फुलहर झील से कौन सी नदी का उद्गम स्थल है, और ये इतौजा झील ये लखनऊ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्विस गंगा तीरी एवं कांक रेंज किसकी प्रमुख नस्लें हैं। फर्स्ट ऑप्शन है गाय। सेकेंड ऑप्शन है बकरी। थर्ड ऑप्शन है भेड़। फोर्थ ऑप्शन है भैंस। तो ये स्विस गंगा तीरी एवं कांक रेंज, ये जो है कि गाय की नस्लें हैं। ये फर्स्ट ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सी पुस्तक सुल्तान फिरोज शाह तुगलक की आत्मकथा है। फर्स्ट ऑप्शन है फुतुहात ए फिरोज शाही। सेकेंड ऑप्शन है फुतुहात ए आलमगीरी। थर्ड ऑप्शन है तुजुक ए फिरोज शाही। फोर्थ ऑप्शन है तारीख एक फिरोज शाही। तो ये सुल्तान फिरोज शाह तुगलक की आत्मकथा है। तो ये है आपका फर्स्ट ऑप्शन फतुहात ए फिरोज शाही। फर्स्ट ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शेर शाह की भू राजस्व पद्धति क्या थी। फर्स्ट ऑप्शन है रैतवाड़ी। सेकेंड ऑप्शन है महलवाड़ी। थर्ड ऑप्शन है जमींदारी प्रथा। फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो ये शेर शाह की भू राजस्व पद्धति थी ये रैयत
वाड़ी, फर्स्ट ऑप्शन सही है। देखिए रैयतवाड़ी का मतलब होता है रैयत मतलब कृषक एंड वाड़ी का मतलब बंदोबस्त। तो ये रैयतवाड़ी व्यवस्था थी जो ब्रिटिश कंपनी द्वारा प्रचलित एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें राज्य एवं सरकार किसानों के साथ प्रत्यक्ष तौर पे भू राजस्व का प्रबंध करती है। जैसे प्रत्येक पंजीकृत भूमिदार जो था वो भूमि का स्वामी होता था जो सरकार को लगान देने के लिए उत्तरदायी होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चित्रकार जो पशु पक्षियों के चित्रण के लिए विशेषतया प्रख्यात है। फर्स्ट ऑप्शन है मंसूर, सेकेंड ऑप्शन है मिस्कीन, थर्ड ऑप्शन है मोहम्मद नादिर, फोर्थ ऑप्शन है मुराद। तो ये जो है कि मंसूर जो था ये चित्रकार जो पशु पक्षियों और चित्रण के लिए विशेषतया प्रख्यात था। देखिए इसने जो है ना कि ये जहांगीर का चित्रकार था जो दुर्लभ पशुओं, बिरले पक्षियों के और अनूठे फूलों आदि के चित्र उभारता था। मतलब ये जो है कि बहुत कठिन से कठिन चित्र को इन्होंने बनाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यशोवर्मन कहाँ के शासक थे? फर्स्ट ऑप्शन है मगध, सेकेंड ऑप्शन है कन्नौज, थर्ड ऑप्शन है वैशाली, फोर्थ ऑप्शन है राजगिरी। तो यशोवर्मन जो है कि शासक थे कन्नौज के, ये सेकेंड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 2.5 दिन का झोपड़ा स्थित है। फर्स्ट ऑप्शन है दिल्ली में, सेकेंड ऑप्शन है लाहौर में, थर्ड ऑप्शन है अजमेर में, फोर्थ ऑप्शन है आगरा में। तो 2.5 दिन का झोपड़ा कहाँ पे स्थित है? ये है आपका अजमेर में, ये थर्ड ऑप्शन सही है। देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1196 ईस्वी में अजमेर में संस्कृत विश्वविद्यालय के स्थान पे इन्होंने 2.5 दिन का झोपड़ा नाम का मस्जिद बनवाया था। और ये जो है कि 1996 में इसका कार्य पूरा हुआ, 1996 में इसका कार्य स्टार्ट हुआ, लेकिन ये जो है कि 1196 में इसका कार्य स्टार्ट हुआ और 1200 ईस्वी तक ये कंप्लीट हो चुका था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिल्ली के किस सुल्तान के सिक्कों पर सर्वप्रथम अरबी में लेख हैं? फर्स्ट ऑप्शन है बलबन, सेकेंड ऑप्शन है इल्तुतमिश, थर्ड ऑप्शन है रजिया, फोर्थ ऑप्शन है कुतुबुद्दीन ऐबक। तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि किस सुल्तान के सिक्कों पर सर्वप्रथम अरबी में लेख है? तो ये जो है कि आपका इल्तुतमिश के सेकेंड ऑप्शन सही है। देखिए ये जो है ना इल्तुतमिश, ये दिल्ली के सुल्तान इल्तुतमिश ने सबसे पहले सिक्कों पर अरबी में लेख लिखवाए और गुलाम वंश का ये था इल्तुतमिश। और इन्होंने जो है ना कि चांदी और तांबे के भी सिक्के जारी किए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बलबन के प्रशासन में दीवान ए अर्ज कौन था? फर्स्ट ऑप्शन है वित्त मंत्री, सेकेंड ऑप्शन है रक्षा मंत्री, थर्ड ऑप्शन है विदेश मंत्री, फोर्थ ऑप्शन है खेल मंत्री। तो बलबन के प्रशासन में दीवान ए अर्ज ये जो है कि था आपका रक्षा मंत्री, ये सेकेंड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फिरोज तुगलक ने कौन सा कर हटाया था? फर्स्ट ऑप्शन है भूमि कर, सेकेंड ऑप्शन है जजिया कर, थर्ड ऑप्शन है जकात कर, फोर्थ ऑप्शन है चारागाह एवं भावनगर। तो इन्होंने फिरोज शाह तुगलक ने ये चारागाह एवं भवन करने ये हटाया था। देखिए फिरोज शाह तुगलक ने ना लगभग 24 कष्टदायी कर को हटाया था और 4 करों को ही रखा था, वसूल करने के लिए निर्देश दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तैमूर ने भारत पर आक्रमण कब किया? फर्स्ट ऑप्शन है 1995 ईस्वी में, सेकेंड ऑप्शन है 1395 ईस्वी में, सेकेंड ऑप्शन है 1396 ईस्वी में, थर्ड ऑप्शन 1397 ईस्वी में, फोर्थ ऑप्शन है 1398 ईस्वी में। तो तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया 1398 ईस्वी में, ये फोर्थ ऑप्शन सही है। देखिए तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया, ये तुगलक वंश के शासक नसरुद्दीन महमूद के समय में तैमूर लंग ने 1398 में आक्रमण किया था और आक्रमण से भयभीत होकर सुल्तान व उसका वजीर राजधानी छोड़कर भाग गया था। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।